हेलो एवरीवन। कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ही होंगे और मैं भी ठीक ही हूँ। और मैं ना अभी तो मैं सब काम निपटा कर सुबह का आ गई हूँ। नहा के आके यहाँ पर बैठ गई बेड पे कि चलो अभी मैं थोड़ा वीडियो को शुरू कर लूँ, कर लेती हूँ, ताकि मुझे बाद में परेशानी नहीं आएगी। बनाने के बाद जब भी मैं किचन में जाऊंगी तभी परेशानी होती है। मैंने तो वीडियो का जो शुरू नहीं किया है वीडियो को, तो कैसे बनाऊंगी कैसे बनाऊंगी इसी तरह सोचती हूँ हमेशा। अभी वीडियो को शुरू कर लिया और उसके बाद मैं जाऊंगी खाना बनाने। मैं आज कुछ बनाने वाली हूँ जो बहुत हेल्दी है और पौष्टिक है। बच्चों के लिए तो बहुत ही, बच्चों और बड़े बड़े सबके लिए तो हेल्दी है। और बच्चों को तो देना ही देना है, उन्हें तो खाना ही चाहिए। नहीं तो ऐसी चीज है कि एक खाने से ना बहुत ही, उससे जो विटामिन मिलता है बच्चों नहीं खाते हैं ना, उसी तरह चटपटा बनाने से वो खा लेंगे। और मेरा सीनू भी तो खा रहा है, मैं इसलिए बोल रही हूँ कि सारे बच्चे खा लेंगे। वो नहीं खा रहा था, लेकिन मैं इस तरह बनाया तो खाया। बोला कि मम्मा बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, और एक दो, इसी तरह बोलकर खा रहा है। इसलिए मैं भी जब भी घर पे केला आता है मैं इसी तरह बनाती हूँ। नहीं तो चिप्स बनाती हूँ कभी कभार, नहीं तो सब्जी भी बना लेती हूँ, नहीं तो ये भी केले का फ्राई भी कर लेती हूँ। चलो अभी मैं केले का फ्राई बनाती हूँ। आप लोग देखोगी कैसे मैं बनाती हूँ। देखो अभी मैंने केले पूरे को इस तरह से गोल गोल टुकड़े से काट लिया। और आप लोग भी जैसे मालूम हुआ लोग काट सकते हो। मैंने वहाँ पर पानी बैठा लिया है उबलने के लिए, और उसमें डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा नहीं जितना चाहिए आपको नमक उतना नमक, और अब डाल देंगे केला। और अब हम इसमें तो उसे 50% बॉयल होने तक रखेंगे। देखो ये अभी बॉयल हो चुका है। हो चुका है, उसे हम छाननी में छानने लेंगे, छन्नी से। छः 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। देखो ये अभी ठंडा हो चुकी है। हम जो इस कटोरी में उबाले थे उसी कटोरी में डाल देंगे। ये हो चुका है, इसमें हम डाल देंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा नमक। जो हमने नमक डाला था उसमें से पानी निकल गया ना उबालते के समय, इसलिए थोड़ा सा नमक कम हो गया होगा, देख कर नमक डालना थोड़ा सा। और ये है रेड चिली पाउडर, सब्जी मसाला थोड़ा सा, हाफ स्पून, आमचूर का पाउडर, ये है हल्दी पाउडर। पहले हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, उसके बाद और चीज डालेंगे,
के हाथों से करना मिक्स, नहीं तो वो टूट जाएगी। वो तो मेरी थोड़ा ज़्यादा उबाल हो गई है, इसे 50% ही करना। मैं चला गया था थोड़ा बाहर। देखो ये अभी हो गया। और इसमें हम डालेंगे इसका मेन चीज, ये है चावल का पाउडर। मैंने देखो 1 कटोरी लिया था, इतना ही डाला, हाफ डाला, हाफ रखा है, जितना चाहिए उतना ही देना। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना, इसी तरह हिला हिला कर, ताकि सब केले में लग जाए। नहीं तो एक में लगेगी, एक में नहीं लगेगी, तो अच्छा नहीं लगेगा। इसमें ना थोड़ा सा कुरकुरापन आएगी, बहुत ही टेस्टी लगेगी। देखो इसे सब पे एकदम अच्छे से लग चुकी है। अब 2-3 मिनट या 5 मिनट के लिए उसे ढक कर रख देंगे हम। ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए, उसमें से कल्ले से चावल सब मिक्स हो जाए, सेट हो जाए। देखो अभी मैंने कढ़ाई बैठा दिया है, और कढ़ाई गरम हो चुकी है। हम उसमें डाल देंगे ऑयल। थोड़ा सा मैंने 2 स्पून ऑयल डाला है, बड़े स्पून से। उसमें डाल देंगे लाल मिर्च। मैंने देखो बीच से थोड़ा सा कट कर लिया, नहीं तो वो चटक कर ऊपर आ जाएगी, इसलिए। हो गई है वो। अब हम डाल देंगे थोड़ा जीरा, सरसों, सौंफ, मेथी और काले जीरा, और सब मिक्स करके थोड़ा सा डाल देंगे। सब टेस्ट जो स्मेल है ना, बहुत अच्छा आएगा। वो तो चटकने के बाद हम डाल देंगे सारे। उसे भी आस्ते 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 स्लो स्लो बिल्कुल करना, नहीं तो सारे जो चावल का पाउडर है ना, वो निकल जाएगा उसमें से। हो गया, थोड़ा सा मिक्स हो गया। अब हम इस तरह रख लेंगे 1 मिनट के लिए, और उसके बाद उसे पलट करेंगे थोड़ा सा धीरे धीरे। 1 मिनट हो चुकी है, अब हम उसे धीरे धीरे से पलटेंगे। नहीं तो टूट जाएगी। हमारी जो केला है ना, उबला हुआ केला है ना, तो टूट जाएगी, और जो चावल है उस केले से निकल जाएगा, इसीलिए। और इसे अब हम फिर 2 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 2 मिनट के बाद उसे पलटेंगे। देखो एक केला अभी हमारा फ्राई हो चुका है अच्छी तरह से। देखो कढ़ाई में तो बिल्कुल भी नहीं चिपकता। देखो तो हम पलट दिखा रहे हूँ, बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। और अच्छे से तलेगा, और थोड़ी देर रह जाने के बाद ना, और ही टेस्टी लगेगी, सारी कुरकुरा हो जाएगी। ये थोड़ा सारे चीज़ पक कर रह गया है। अभी हम उसे सारी आँच को बंद कर देंगे, और एक
बाउल में मैं उसे निकाल लूँगी। हो गया हमारे अभी केले का जो था है। पूजा कर रही है। स्वाहा ओम नारायणाय विदाय स्वाहा ओम नारायण विदाय स्वाहा स्वाहा विदाय स्वाहा ओम विदाय जे आयो बाओ नारायण देखो ये सारे जगन्नाथ को दे दिया फूल, और नीचे देखो सालग्राम भगवान को रखा है, वहां पर भी फूल चढ़ाया है। ओम बदाय स्वाहा ओम विदाय स्वाहा ओम विदाय स्वाहा एवाय स्वाहा ओम मैं अभी आ गई, खाना खाकर बहुत अच्छा था, बहुत टेस्टी था। आप लोगों को तो मैंने दिखाया कि जो मेरे रसोई के बाद में दिखाया कि श्रीनू कैसे पूजा कर रही है। वो हर रोज ऐसी पूजा करती है, हर दिन। जब भी स्कूल भी जाती है, अभी तो स्कूल बंद है, फिर भी स्कूल जब भी जाती है तब भी पूजा करती है। सुबह उठकर पढ़ाई कर लेती है, और थोड़ी देर के लिए 20 मिनट के 10-20 मिनट के लिए भी वो जाती है पूजा करने के लिए। नहीं तो स्कूल से आने के बाद जो एक एक हाफ को आ जाती है 1:30 बजे, और उसके बाद खाना कभी खाता है कभी नहीं खाता है। उसके बाद जाता है पूजा करने। आज मैंने मेरे भगवान को पूजा नहीं किया है, मैं जाती हूँ अभी पूजा करने। जाता है। और आज तो कैसे पूजा कर रही थी, वो हर रोज इसी तरह पूजा करती है। जो कबर्ड है ना, कबर्ड के साइड में एक जगन्नाथ जी का फोटो है, उसे हम लगा लिए। जो घर हमारा जो पुराना घर मैंने आप लोगों को दिखाया था, तो एक वीडियो बनाया था, कौन सी वीडियो याद नहीं आ रही है। तो घर को तो टूट गया ना, वो घर तोड़ दिया उस घर को, इसीलिए तो उस घर में था जगन्नाथ जी का फोटो। जब देखा तो बोला मेरे जेठ जी को बोला कि बाबा मैं जगन्नाथ जी को पूजा करूंगी। कि इतना बड़ा फोटो कैसे पूजा करोगी? नहीं नहीं, मैं पूजा करती हूँ, हर रोज जाकर कबर्ड की साइड में बैठकर पूजा करती है। जब जगन्नाथ जी का फोटो नहीं था, तो हमने सोचा कि चलो एक फोटो तो है ना, उसे लगा लेते हैं, तभी वो हर रोज पूजा करेगी। उसे ही हुआ, जगन्नाथ जी का फोटो लगा लिया कबर्ड के साइड में। आप लोगों को तो दिखाया कैसे वो हर रोज जाता है। और जब भी जेठ जाते हैं पूजा करने मंदिर में, तभी जाकर मांगता है, बाबा मुझे भी फूल दो, मुझे अगरबत्ती दो, मुझे दिया दो, कि मैं कैसे पूजा करूँ? आप तो सब रख लेती हूँ, मैं कैसे पूजा करूँ? मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। एक पांच आरती का स्टैंड है हमारे घर में। ये हमारी को उत्सव हो उसी वक्त होता है, वो लग जलता है 5 वाला। नहीं तो हर रोज एक जो एक शिखा का क्या बोलते हो, जैसे दिया जलती है उसी तरह आरती होती है। जैसे कि रामनवमी, श्री राम नवमी, जन्माष्टमी, इसी तरह जो हमारे घर में होती है 4 उत्सव। जैसे श्री राम नवमी, जन्माष्टमी, और वामन जन्म, और क्या, और एक क्या रह गया याद नहीं आ रही है। वामन जन्म, जन्माष्टमी कुछ, और एक सॉरी नृसिंह जन्म। नृसिंह भगवान जब जन्म होती है भाद्रव मास में, भाद्रव के महीने में, तो 4 उत्सव हमारे घर में होती है। और दूसरा वाला कोई भी चीज हो, जैसे कि भगवत आज खत्म हो गई है, तभी एक आरती होना चाहिए भगवत जी भगवान जी के नाम पे, तभी भी होती है। और किसी दिन भी होती है, जैसे कि कुछ कुछ होता है, मुझे याद नहीं आ रही है। लेकिन ये 4 उत्सव के लिए तो हर कंपल्सरी। और वही स्टैंड ले गया है वो, कि मुझे इसमें दो, एक
बत्ती दे दो कि मैं आरती करूँगी, वो ले जाती है और रोज पूजा करती है। हर टाइम स्कूल जाती है तब भी आकर पूजा करती है। वो कर रहा था, मुझे उससे देखकर याद आ गई मेरी बचपन। शायद मैं चली जाती मेरी बचपन में तो अच्छा लगता। ये तो बड़ा होकर तो बहुत टेंशन आती है। कभी बचपन था, बच्चे थे, तभी हल्का फुल्का सा कोई टेंशन नहीं था, खिलता था, खाते खाकर घूमते थे, खेलते थे। और अभी तो टेंशन ही टेंशन है। छोड़ दो, टेंशन की बात करो तो खुद को टेंशन आ जाती है। अब तो टेंशन हो गई है, क्या करूँ, बड़े तो हो गई है, अभी तो बच्चे नहीं बन सकते, क्या कर सकते हैं। और आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगेगा, क्योंकि आप लोग भी कभी बच्चे थे और अभी भी आप लोग बड़े हो चुके हैं, आप लोगों को भी टेंशन आ चुकी है। और माइंड फ्रेश करने के लिए कोई कोई वीडियो भी देखना चाहिए, देखोगी अच्छा लगेगा। मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब भी करना। मेरे मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।